तो गाइस आज बनेगा चिकन मैगी भाई। देखो भाई मज़ा आ जाएगा भाई। क्या भाई साहब चिकन मैगी बना, देखो भाई अपना चिकन भाई मसाला वगैरह देखा भाई, बोनलेस चिकन था भाई। देखो भाई क्या ही भाई मैगी बनाता है, देखते जाओ भाई खाली। देख लो भाई अपना चिकन को भाई पकाया जा रहा है टमाटर वगैरह डाल के। ओ भाई साहब इसमें भाई आ जाएगा अपना भाई मैगी, देख रहे हो भाई साहब ज़बरदस्त। क्या भाई रंगत है भाई इसका, ओ गजब मारा जाएगा भाई खाने में भाई साहब।